वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल पहाड़ी बंदा 09 में आप सभी का स्वागत है। आयो आप सब बड़े होंगे, बढ़िया रहना। और मैं हूँ अभी सौखोली में, सौखोली थोड़ा इधर आ चुका हूँ। और आज का जो ब्लॉग बन रहा है वरना बुरासखंडा से, और अभी मैं सौखोली के बुरासखंडा वाली रोड पे हूँ और आज जा रहे हैं बुरासखंडा में हमारा एक सुपर मेला लगता है, मतलब काफ़ी अच्छा। और साल में जो एक बार लगता है वो आपको पता है कि हर मेला एक ही बार लगता है साल में। और ये मेला जो काफ़ी सुंदर, बहुत ही मज़ेदार मेला होता है, वो दिखाऊंगा मैं आपको। आगे के ज़्यादा शूट नहीं दिखा पाया, मैं सौखोली से अपना ब्लॉग स्टार्ट किया और सौखोली का शूट भी मैं आपको इस ब्लॉग में ज़रूर डालूंगा। और बने रहे ब्लॉग के साथ, और लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को। और मिलते हैं आगे के शूट में। दिखाएंगे आपको वहाँ का व्यू। दोनों के यूट्यूब चैनल पे बुरासखंडा मेले का सीन दिखाई देगा, तो देखना जरूर और सब्सक्राइब भी करना। दोनों को चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और शेयर जरूर करें ब्लॉग को, ताकि हमें काफ़ी अच्छा लगेगा कि हमारे व्यूज़र जो हैं हमारे लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं, शेयर भी करते हैं। और ज़रूर कमेंट देखते हैं कैसा लगता है हमारा ब्लॉग, कमेंट जरूर करें। और आस भाई को भी ज़रूर सब्सक्राइब करना। और मिलते हैं आगे के शूट आउट में आपको। तो गाइस देख सकते हैं आप यहाँ से हमारे ये नीचे जो दिख रहा है डांडा दिख रहा है, हमारे ये डांडा है यहाँ। और नीचे सबसे नीचे जो दिख रहा है अपना गांव है, वहाँ से हमारे नीचे घूमते हुए, सौखोली से घूमते हुए। और सामने देख सकते हैं आप हिमालय व्यू, यहाँ से सबसे अच्छा मतलब हिमालय व्यू देखने को मिलता है। और यहाँ का सीन देख सकते हैं बुरासखंड में, बुरासखंड का सुंदर सा नज़ारा। और ये है हवाघर यहाँ पे। और यहाँ सुबह ये ब्लॉगिंग कर रहे हैं हमारे साथ में। और ये है अनिल एंड जयदेव, संजय, ये सब हमारे साथ में आ रखे हैं। हेलो तो कर दो यार सब। यार एक और ये है ना गाइस, यहाँ का काफ़ी सुंदर नज़ारा है और टॉप की जगह है यहाँ। मतलब टूरिस्ट लोग काफ़ी ज़्यादा यहाँ घूमने के लिए आते हैं, मतलब एक टूरिज़्म जगह है यहाँ घूमने के लिए। और नीचे है ना जो अपना डांडा है, और नीचे से आया हम, नीचे दिख रहे हैं आप वो गांव, वहाँ हमारा फिडोगी गांव है, वहाँ से घूमते हुए आए हम सौखोली से। और यहाँ का नज़ारा देख सकते हैं आप। अभी यहाँ से मेले का सीन दिखाता हूँ आपको। और सामने वो बर्फीला सीन देख सकते हैं आप हिमालय का। और ये देखिए बादलों का नज़ारा। सो गाइस हम जो है मेले में पहुंच चुके हैं और गाड़ी हमने साइड लगा दी है। और अभी जो है इधर चली रहे हैं, रास्ते में दिखाते हैं मेले का सीन आपको। गाड़ियाँ भी ज़्यादा चल रही है, आज जाम तगड़ा है इस मेले में, जाम तगड़ा होता है। अपने मामा जी हैं अब मामा जी तो आज यहाँ से फुल शॉपिंग करके जाएंगे, क्यों मामा जी? अरे मामा यहाँ से है, यहाँ से जो है मेले की शुरुआत हो चुकी है। और दिखाते मामा की। तो मेले में पहुंच चुके हैं और देख सकते हैं। और
मेला जो है काफ़ी लंबी देखते हैं अभी तक ना कहाँ तक है, तो बहुत लंबा। और यहाँ गाड़ियों की बहुत ही ज़्यादा भीड़ होती है। क्या बताएं आपको, इस मेले में काफ़ी तगड़ा भीड़ होता है। गाइस ये चल नहीं रही, हम जो गाड़ी को धक्का मार के लेके जा रहे हैं और यहाँ से धक्का मार रहे हैं, चल नहीं रही कर रहे हैं यहाँ से बेटा। जलेबी कैसी है? जलेबी पकौड़ी, जलेबी। तो गाइस ये है मंदिर की सीढ़ी, यहाँ से मंदिर में जाएंगे। यहाँ वैष्णो माता का मंदिर है और इसी की उस पे मेला लगता है आज के दिन पे। और अभी मंदिर में जाएंगे हम यहाँ से ऊपर को। और हमारे साथ मामा जी हैं, बट उनसे हम कुछ पूछेंगे नहीं। तो यहाँ से जो है सिर्फ लोग लेते हैं मंदिर के लिए, फिर मंदिर के लिए निकलते हैं। तो हम जो है मंदिर के रास्ते में लगे हुए हैं, रास्ते जाने के लिए, और मंदिर में जाते हैं। गाइस यहाँ, और यहाँ जो है भंडारे का आनंद ले रहे हैं सभी, अभी देख सकते हैं आप। ये जो है जितने भी यहाँ लोग आ रखे हैं सबके लिए यहाँ भंडारा लगा रखा है कि जो भी मंदिर में दर्शन करने आते हैं, इस मेले में आते हैं, इनसे भंडारा खा के जरूर जाते हैं। पहले हम मंदिर में जाते हैं। चलो यार, चलो। माँ वैष्णो देवी की डोली है। आज माता रानी की दर्शन करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। ये देखो माँ वैष्णो देवी की डोली मंदिर में। तो गाइस फाइनली मंदिर से होके आ चुके हैं, हम निकल रहे हैं यहाँ से। और अभी प्रसाद वगैरह चढ़ाया और चलते हैं नीचे। मेले का सीन दिखाता हूँ आपको। अब जो है भंडारे का आनंद लेते हैं थोड़ा, क्योंकि मेले में आ रखे हैं तो भंडारा जो है कि भगवान की इससे भोग रखा रहता है, तो खाना ज़रूरी होता है। और सब साथ वाले भी खा रहे हैं और हम भी खा रहे हैं। तो मिलते हैं थोड़ी देर में। सही लग रही, मस्त क्यूट लग रही, क्यूट। क्या सुंदर है। ये अपने जरूर आओगे आप, बिल्कुल। बड़ा बाप गाइस भीड़ बहुत ज़्यादा है बनासकांठा के मेले में। और मेला जो है समाप्त होने के तौर पे आ गया। टाइम जो है 5 बज गई है और हम भी अब घर निकलते हैं यहाँ से। आप देख सकते हैं यहाँ की भीड़ बहुत ही ज़्यादा है और जाम इतना है ना गाइस, क्या बताएं, बहुत ही ज़्यादा जाम लगा हुआ है ताबड़तोड़। और हमें फंस चुके हैं, देख सकते हैं पीछे से भी गाड़ियाँ सब लगी है और हम भी खड़े हैं अभी।
तो गाइस मेले से होके आ चुके हैं और देख सकते हैं पीछे हमारे साथ तो इन्होंने बाजू से ऐसी मचा रखी ना भयंकर ताबड़तोड़ बजा रहे हैं। और पीछे अनिल एंड जयदेव बैठ रखे हैं और संजय बैठ रखे हैं। उन्होंने बहुत बाजे बजा के भयंकर कर दिया, सुनाई नहीं दे रहा होगा आपको मेरी आवाज़। और अभी जो हम बुरासकंडा से वापस आ चुके हैं और अभी मेरे साथ जो बाइक आशीष चला रहे हैं और मैं पीछे बैठ रखा हूँ। और ब्लॉग में ज़्यादा कुछ नहीं दिखाएंगे अब, क्योंकि ब्लॉग काफ़ी लंबा हो जाता है, तो इसलिए शॉर्ट ब्लॉग अच्छा लगता है, ज़्यादा बड़ा ब्लॉग क्योंकि लोग भी देखते नहीं हैं, आप लोग कम देखते हैं, फिर हमारे व्यूज़र को ज़्यादा तकलीफ है, इसलिए शॉर्ट में। तो गाइज़ अब ब्लॉग की एंडिंग करते ही पे रास्ते में ही, और घर जाने में तो भी काफ़ी टाइम है, अंधेरा भी हो सकता है। तो ब्लॉग कैसा लगा, आई होप आपको ये ब्लॉग अच्छा लगा। ये जो है ले रखे मैंने बच्चों के लिए ले रखे और हमने फुल मस्ती की इनसे आज। और अभी इन्होंने बजाया था, आपने सुना होगा पीछे से कितना वो मचा रखा था। तो अभी चलते हैं अब घर और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग के साथ। और ब्लॉग को लाइक करें, चैनल को लाइक करें, कमेंट करें एंड शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर, लव यू।